ये हमारे दोस्त रफीक मारुति सुजुकी इक्को जिसका लिंकर खराब हो गया है। अभी टायर को खोलते हुए ये लिंकर है, इसको हम चेंज करेंगे और दिखाएंगे आपको। अभी खोलते हैं, थोड़ी देर में मिलेंगे। ये लिंकर रोड खुल चुकी है। इसमें ऐसे चिक बन गई है, ऐसे हिलाने से ये बस चिक बन रही है तो समझ लो ये खराब हो गई है रोक ले। ना। ये हमारी गाड़ी है। अभी हम आपको नया लिंकर रोड दिखाएंगे। ये हमारा नया लिंकर रोड दिखाएंगे अभी। दिखाइए। ये ये नया लिंकर बिल्कुल रोड। ऐसे होता है, और जो ये ये है एकदम ये ऐसे टाइट है, हिलता है, एकदम ये फ्री ऐसे हो रहा है। टाइट है।